इनिशियली अभी तक जो फिगर्स हमारे पास आहिस्ता आहिस्ता जो पाइल अप हुए हैं जो कंफर्म हुए हैं, जिसमें 16 जो है शहादतें कंफर्म हुई हैं, लेकिन ये बाकी क्रिटिकल हालत में है और ये फिगर जो है हमारी अप हो सकती है, और 30 की ज़ख्मी की जो हमारे पास फिगर है।